में उसका नतीजा कितना एक भी न्याय में समझता हूँ उनके हक हाँ में एक भी न्याय आवाज उठाने के बाद जो मैनेज हो जाता है चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो अपना शहर हो या हिंदुस्तान हो या महाराष्ट्र हो वो मैनेजमेंट कर लेते हैं और उसमें रिजल्ट जीरो होता है रिजल्ट आता ही नहीं ऐसा हम कहते हैं बैंक घोटाले का किस्सा है उसमें आपका भी योगदान है क्या और कुछ ऊपर काम किया गया लोगों को भी देखो अभी उसने जो आदर्श घोटाले का आवाज उठाया नौ टंकी थी नाटक किया नौ टंकी किया लोगों को बताया कि मैं नौ टंकी और नाटक कर रहा हूँ उसने आदर्श घोटाले में किसको सौ रुपए दिलाया मुझे बता दो आप किसी को दिलाया नहीं उसने और पाँच लोगों को उसने गुना दाखिल करा दिया तीन का अब कुछ फायदा तो किसी को मिला नहीं पहले खाने को परेशान है घर में अब उनको सात बारह देना है या टैक्स पाती देना है या वकील लगाना है पाँच सौ अड़तीस लोगों पर गुना दाखिल करा दिया ये उसने आदर्श घोटाले का ये इनाम दिया उनको अब आदर्श घोटाले के पैसे तो बहुत दूर की बात है पाँच सौ अड़तीस लोगों के गुना दाखिल करा दिया यही आदर्श है उनका मुसलमान बच्चों को अंदर कराना यही आदर्श है उनका पाँच बच्चे अंदर जाएंगे उनके ये आदर्श है उनका सर भाई आपके ऊपर भी आरोप लगता है कि आपके गुजार के अंदर चलते हैं देखो जुगाड़ के अडेक चलते हैं मेरे तो पूरे शहर में चलते हैं उसमें दम है तो आना जैसे गुटके के पास अनवर के साथ पार्टनर है उसका गुटके का धंधा बढ़ाने के लिए मारवाड़ी के पास क्या को रेट मारा अगर मेरा धंधा चलता तो आना बता या फिर पुलिस कमिश्नर का लिए यहाँ पे करीगे ना कार्रवाई अगर मेरे धंधे तो ये इसके तो धंधे गुटके के हैं इसके तो राशन के, है, में तिन तिन लोगों के साथ साल में मैंने जब से कारपोरेटर बना नाइनटी से ले लेके आज तक मेरा अगर कोई एक भी धंधा ऐसा बता देंगे या दस बाई दस की जगह वक् बोर्ड की मैंने लिया है या कार्पोरेशन की लिया है या गवर्नमेंट की लिया है गुलामी दूंगा अभी मैं इलेक्शन भी नहीं लड़ूंगा लेकिन इन्होंने तो में बावी कर ली पीसा देवी में बीस एक कर ली नासिक में एक वर्क बोर्ड की जगह ली पुणे में वर्क बोर्ड की जगह ली इनको बेवा यतीम यसि के भी जगहों पे डाका मारते हैं हमने कभी जिंदगी में हमारे लाइफ में हमने दस बाई दस की भी जगह लिया तो आप बता दो गुलामी लिख देंगे पूरे शहर है औरंगाबाद के और पूरे प्रेस आप खास बनने के बाद पहला काम क्या करेंगे पहला काम पानी का करूँगा शहर में और ग्रामीण के तीनों काम बता दिया मैंने वो करूण तो मैं तो हाँ पानी तो सर्वत पानी सर्वतमता हंडे घर ऐसी भगवान ने इनको बचाया जाके छुप गए जो लकड़ी लेके आए ना पूरे लोग उनके आंख में चले गए वोट भी दो और तुम्हारी लकड़ी से मार भी खाओ तो पागल है और सवेरे तक निकले नहीं अंदर से डर के अभी डिसाइड हुआ साहब ने टाइम दिए नहीं जैसे अभी साहब तो कल तो फ्री हुए अब चिन्ह आएगा चिन्ह आने के बाद में जिला अध्यक्ष हमारे पूरे पदाधिकारी हम मिलके बात करेंगे और जैसा वो टाइम नहीं किया सभा होतील दोन सभा होतील अकरा तारखेपर्यंत राज्य आणि विभाग कमिटीचे सर्व पदाधिकारी औरंगाबादला असणार आहेत आमची ही लढाई अस्तित्वाची लढाई आहे या ठिकाणी आम्ही एक पाठिंब्यातून सीट काढलेल्या आणि आता यावेळेस आम्ही स्वतः आहे त्यामुळे आम्हाला हे सीट फार महत्वाचं आहे आमची लढाई इथल्या माझी खासदार सोबत आहे आमची लढाई जर विषय केला तर आमच्या कुठल्याही पदाधिकाऱ्यांशी त्यांचं कुठलंही संभाषण नाही विषय दुसरा मी एक व्हिडिओ बघितला लक्षबंदी काहीतरी नाव आहे त्या व्यक्तीच कुठेतरी चांगल्या एशिया एक्सप्रेसचं काहीतरी अध्यक्ष आहे काहीतरी तर त्यांनी एक जाहीर केलंय संध्याकाळी दहा वाजता की हे बी बॉम्ब लावलेला नाही पंचवीस तारखेला ही माहिती अधिकृत आणि पुढच्या दिवशी म्हणजे सव्वीस तारखेच्या प्रिंट मीडिया सुद्धा मध्ये त्याची माहिती आली आहे तर त्यांनी जाहीर केलं त्याच्यानंतर त्यांनीच त्यांनी नतीजा किती आहे एक न्याय मी हक्क न्याय वेळ आवाज उठाने जो मॅनेज होता व लोकसभा हो च शहर हो या हिंदुस्तान हो या महाराष्ट्र हो मॅनेजमेंट करले औरमे रिझल्ट झिरो होता रिझल्ट आताही नाही ॲसा अभी घोटाले तो नौ टंकी थी। नाटक किया, किया। लोगो को बताया की मैं नौ टंकी और नाटक कर रहा हूँ उसने आदर्श घोटाले में किसको सौ रुपए दिलाए मुझे बता दो आप किसी को दिलाया नहीं उसने और 538 लोगों को उसने गुना दाखिल करा दिया तीन सौ तिरपन का अब कुछ फायदा तो किसी को मिला नहीं पहले खाने को परेशान है घर में अब उनको सात बारह देना है या टैक्स पाती देना है या वकील लगाना है पाँच सौ अड़तीस लोगों पर गुना दाखिल करा दिया ये उसने आदर्श घोटाले का ये इनाम दिया उनको अब आदर्श घोटाले के पैसे तो बहुत दूर की बात है पाँच लोगों को गुना दाखिल करा दिया यही आदर्श है उनका मुसलमान बच्चों को अंदर कराना यही आदर्श है उनका पांच तो बच्चे अंदर जाएंगे ये आदर्श है आपके ऊपर देखो जुगाड़ के अड्डे चलते हैं मेरे तो पूरे शहर में चलते हैं उसमें दम है तो आना जैसे गुटके के पास अनवर के साथ पार्टनर है उसका गुटके का धंधा बढ़ाने के लिए मारवाड़ी के पास कई को रेट मारा अगर मेरा धंधा चलता तो आना पता या फिर पुलिस कमिश्नर का लिए है पे वो करीगे ना कार्रवाई अगर मेरे धंधे तो ये इसके तो धंधे गुटके के हैं इसके तो धंधे राशन के हैं बायोडीजल में तीन तीन लोगों के साथ पार्टनर है नंबर नंबर दो दो के के पूरे ये दो के धंधे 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 पूरे ये करता और दूसरे पे लगाता मैं तो कॉलर हूँ अट्ठाईस साल में मैंने जब से कारपोरेटर बना नाइनटी से ले लेके आज तक मेरा अगर कोई एक भी धंधा ऐसा बता देगा या दस बाय दस की जगह वक्त बोर्ड के मैंने लिया है या कारपोरेशन की लिया है या गवर्नमेंट की लिया है गुलामी लिख दूंगा अभी मेरे इलेक्शन भी नहीं लड़ूंगा लेकिन इन्होंने तो में बावी कर ली पीसा देवी में बीस एक कर ली नासिक में वर्क बोर्ड की जगह ली पुणे में वर्क बोर्ड की जगह ली इनको बेवा यतीम यसीर के भी जगहों पे डाका मारते हैं हमने कभी जिंदगी में हमारे लाइफ में हमने दस बाई दस की भी जगह लिया तो आप बता दो गुलामी लिख देंगे पूरे शहर ने औरंगाबाद की और पूरे प्रेस खासदा बनने के बाद पहला काम क्या करेंगे पहला काम पानी का करूंगा शहर में और ग्रामीण के तीनों काम बता दिया मैंने वो करूच्लाहना तो तो पानी मोटा काम आपका त्रस्त है हंडे घून माजी मांग है भगवान ने इनको बचाया जाके छुप गए जो लकड़ी लेके आए ना पूरे लोग उनके आंख में चले गए तुमको वोट भी दो और तुम्हारी लकड़ी से मार भी खाओ तो कौन ऐसा पागल है और सवेरे तक निकले भी अंदर से डर के दिखे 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 दिखे। अब अभी टाइम दिए नहीं, ने टाइप नहीं। जैसा अभी साहब को कल तो फ्री हुए अब चिल्ला आएगा चिन्ना आने के बाद में जिला अध्यक्ष हमारे पूरे पदाधिकारी हम मिलके बात करेंगे और जैसा वो टाइम नहीं गया आपके सामने कहीं से भी कांग्रेस जो है बिरयानी के अंदर मुस्लिम लीडरशिप खरीदना चाहिए अल्लाह का कलम था कि उस टाइम जो आए थे उस टाइम जो है जमात में बहुत अखलास था आज वो अखलास वो जमात में नहीं रहा अब वो वो जमात में अखलास ये रहा कि मेरी रोटी रखी हुई है और मेरी रोटी पे दाल कैसी आती है तो आज वो जमात का ये हाल है कि वो सिर्फ रोटी पे दाल खींचने के काम और हम जब जब थे वहाँ पे उसमें अखलास था और हमने मुस्लिम लीडरशिप को बढ़ाने की कोशिश की थी और हमद ल हम कामयाब जो थे अंदर उन्होंने तो उसके ऊपर कोई भूमिका निभाई नहीं कोई भूमिका उठाई नहीं आज अगर हम लोग, में जाते हैं तो देख आप लोग हिंदुस्तान कि आ, औरंगाबाद, के लिए कैसे औरंगाबाद, को वापस औरंगाबाद करो बोल के भूमिका रहेंगी और पूरे सभागृह के अंदर अफसर खान करेगा तो अमित भुईगढ़ क्या जाएगा सत्तर परसेंट मुस्लिम नहीं है उसके साथ अमित तो भुईगढ़ क्या जाएंगे अमित भुईगढ़ एकदम पक्के सिपाही है प्रकाश अम्बेडकर साहब के।, के वो इधर उधर हलने वाले नहीं नहीं फिर वो गए वो बाहर बाहर गए है ना नहीं मैं प्रकाश अंबेडकर साहब का सिपाही हूँ और मैं किसी को पाठिंबा देने नहीं दूंगा मैं अपने बाला साहब के साथ में रह के पूरे लोकसभा को हिलाने का काम करूंगा जो संविधान बदलने की बात करते हैं उनको टक्कर देने का काम करूंगा और जो अभी बोल रहे हैं कि नागरिक कायदा लाएंगे उसको कड़ा विरोध अफसर खान का और प्रकाश अम्बेडकर साहब का रहेगा और वो हम सम्मान्य नागरिक कायदा होने नहीं देंगे एनआरसी आने नहीं देंगे अभी इनके रहते हुए तो सी पास हो गया लेकिन अल्लाह के फतलों की हम एनआरसी और सामान्य नागरिक कायदा पास होने नहीं देंगे हम मोदी के आंखों में आंखें डाल के बात करने वाले लोग हैं, अमित शाह के आंखों में आंखें डाल के बात करने वाले हम किसी के बाप से डरते नहीं हम सिर्फ अल्लाह ताला से डरते हैं ऐसा हम बोलते हैं